दर्पण जी प्लीज पिकअप द कॉल। दर्पण जी कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, आपके पास कॉल लगाया है, प्लीज पिकअप द कॉल दर्पण जी। दर्पण जी कोई आपको बार बार कॉल लगाया जा रहा है, प्लीज कॉल उठाकर बात करें। मिसेस दर्पण प्लीज पिकअप द कॉल। दर्पण जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है, अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज कॉल उठाकर बात करें। मिसेस दर्पण प्लीज पिकअप द कॉल। मिसेस दर्पण प्लीज कॉल उठाएं और बात करें।